दिव्यांश यदुवंशी का परिवार मेरे साथ है, उनके पिता और माता हैं। इनका ये दावा है कि जो किडनी फेल से बीमारियां हो रही हैं उसमें अब तक 9 बच्चों की मौत हुई है। पहली मौत अदनान की बताई जा रही, लेकिन इनका ये दावा है कि दिव्यांश की मौत सबसे पहली थी। हालांकि इन्होंने प्राइवेट क्लिनिक में डॉक्टर प्रवीण सोनी को दिखाया था, जो कि यहाँ पर सरकारी अस्पताल में भी काम करते हैं। आपने कब दिखाया था प्रवीण जी को? 17 तारीख को दिखाए थे। हाँ, घर पे? हाँ, उनके प्राइवेट क्लिनिक में। उसमें कौन सी दवा लिखी थी? कोल्ड ड्रिप करके एक सायरप भी है जो अभी न्यूज में चल रही है। अच्छा, तो आपको लगता है कि आपके बेटे की मौत उस दवा से हुई? हाँ बिल्कुल। जी। इसके लिए फिर आप कहाँ, यहाँ से छिंदवाड़ा से फिर क्या नागपुर तक गए थे दिखाने? यहाँ आराम नहीं लगा तो बच्चे को फिर छिंदवाड़ा में जीएम श्रीवास्तव सर को दिखाए। वहाँ रात भर एडमिट रखे। उनने सुबह पता चला कि इनकी यूरिन आना बंद हो गई 24 तारीख को, तो उनने नागपुर रेफर कर दिए सीधा। नागपुर में कितने दिन इलाज चला? 24 तारीख से लेके 1 तारीख तक बच्चे का इलाज चला। जब मौत हुई तो वहाँ के डॉक्टरों ने क्या बताया? वहाँ के डॉक्टर उन्होंने वेंटिलेटर से सर उसकी दम वहीं टूट गई थी, तो उनने बोले आप ले जा सकते हो। मौत की वजह क्या बताई थी वहाँ? किडनी इन्फेक्शन बताया था? हाँ। तो अब आप लोग क्या चाहते हैं? क्या चाहेंगे सर, वही और क्या, बच्चे का किस कारण ये किडनी फेल क्यों हुई, बस उसी की सरकार से। आप उसकी माँ हैं? हाँ सर। क्या चाहते हैं आप? हम न्याय चाहते सर, हमको न्याय मिलना चाहिए। जो हमारे साथ हुआ है वो दूसरे माँ बाप के साथ ना होना चाहिए। ऐसा क्यों हुआ हमारे साथ ये सब, इसलिए हम न्याय मांगना चाहते हैं सरकार से, हमारी मदद किए जाए। तो देखिए, लगातार जिस तरह से खबर अब छिंदवाड़ा में आग की तरह फैल रही है कि कोल्ड ड्रिप सिरप जो है उसकी वजह से बच्चों की मौत हो रही है, किडनी फेल हो रही है, उसी कड़ी में एक परिवार ये हुए हैं, यहाँ आए हुए हैं। इनका कहना है कि जब इनके बच्चे की तबीयत खराब हुई थी, इन्होंने डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने कोल्ड ड्रिप सिरप लिखी, इन्होंने पर्चा भी दिखाया, उसमें कोल्ड ड्रिप सिरप लिखी हुई है, और अब ये मांग कर रहे हैं कि इनको इंसाफ मिले, क्योंकि इनके बच्चे की भी मौत इसी तरह की इन्फेक्टेड सिरप से हुई है। कैमरामैन संजय अंकिल के साथ सत्य सिंह, रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क, छिंदवाड़ा। परासिया विकास खंड में अभी तक 9 बच्चों की मौत हो गई है जी। एक लास्ट डेथ कब हुई थी सर बच्चे की? लास्ट जो डेथ थी वो संध्या नाम की बच्ची थी, इसकी 2 दिन पहले मृत्यु हुई है। अच्छा सर, क्या कारण निकल के आ रहा प्राथमिक जांच के अनुसार? जो रिपोर्ट्स वगैरह आई हैं उसमें किडनी फेलियर एक कारण बताया जा रहा है, AKI जिसे बोलते हैं, एक्यूट किडनी इंजरी, उसका कारण बताया जा रहा है, पर वो किस वजह से हुआ है उसकी अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है। सर 2 सिरप पे बैन किया गया है, क्या लगा कि ये सिरप के कारण ऐसा हो रहा है? इसमें क्या हुआ है कि हमने जितने बच्चे हमारे डेथ हुए थे उनके आसपास के एरिया का जो पानी है उसकी जांच कराई। इवन कुछ सैंपल अभी CSI या नीरी भी गए हुए हैं। दिल्ली भोपाल से टीम आई थी जिन्होंने भी अपने चूहे और बाकी सब तरह के जो पैथोजेंस या जो हमारे वेक्टर्स हो सकते हैं उनके सैंपल कलेक्ट किए, उसमें भी सब नेगेटिव निकला। तो जब जिला लेवल पे मीटिंग की गई तो उसमें एक ये पॉसिबल पॉइंट निकल के आया कि हो सकता है कि जो 2 सिरप हैं इसमें किसी प्रकार का कोई कंटेमिनेशन हुआ हो। तो उस आधार पर बच्चों की जान को ध्यान में रखते हुए ये कार्रवाई की गई कि अभी कुछ दिनों के लिए इसको बैन कर दिया जाए, और उसके भी ड्रग इंस्पेक्टर्स की एक टीम आई हुई है, वो भी अपने सैंपल से इकट्ठा कर रही है। तो प्रोबेबली 1 हफ्ते में हमारे पास रिपोर्ट आ जाए तो फिर शायद पुष्टि हो पाए। सर जितने बच्चों की मौत हुई सर, किसी का PM कराया गया सर अभी तक? नहीं, PM अभी जितना मेरे संज्ञान में अभी तक नहीं हुआ है, या अगर हुआ भी है तो हमारे पास रिपोर्ट नहीं आ पाई है उसकी। टोटल छिंदवाड़ा मतलब परासिया विधानसभा क्षेत्र के कितने बच्चे हैं जो अभी तक फिलहाल मतलब अस्पताल में एडमिट हैं, कितने स्वास्थ्य लाभ ले चुके हैं, कितने की स्क्रीनिंग हुई है सर, ये बताओ। अब जैसे मेरा जो परासिया ब्लॉक है इसमें 2,84,000 की जनसंख्या है, जिसमें से अराउंड 25,000 बच्चे ऐसे हैं जो 5 साल या उससे कम उम्र के हैं। इसमें हमने आशा ANM के माध्यम से घर घर जाके सर्वे कराया था कि जो भी बच्चा है उसकी आप लाइन लिस्ट तैयार करें। तो इसमें से हमारे पास 4,658 बच्चे ऐसे निकल के आए जिनको उल्टी, खांसी, बुखार, किसी भी प्रकार का वायरल का कोई सिम्टम निकल के आया है। इसमें से हमने सभी बच्चों का किडनी टेस्ट, लिवर टेस्ट और CBC कराया, जिसमें से अभी सुबह तक हमारे पास 4,411 बच्चों की रिपोर्ट प्राप्त हुई है और सब नॉर्मल है। बाकी जो रिपोर्ट है वो शाम तक हमें प्राप्त हो जाएगी। इसके अलावा जो भर्ती वाला आप पॉइंट पूछ रहे हैं, अभी तक सुबह तक हमारे पास 13 बच्चे भर्ती थे, जिनमें से 1 रिकवर हो गए हैं। 4 बच्चे जो हैं वो जिला अस्पताल में भर्ती हैं, जिनमें से 2 रिकवरी में अच्छी प्रोग्रेस शो कर रहे हैं, और बाकी जो 2 बच्चे हैं उनका उपचार अभी जारी है। इसके अलावा नागपुर में भी हमारे 8 बच्चे भर्ती हैं, जिनमें से 5 बच्चे ठीक बताए जा रहे हैं कि रिकवरी की अच्छी प्रोग्रेस देखने को मिल रही है। 3 बच्चे अभी भी जिनका इलाज जारी है। सर लास्ट क्वेश्चन ये था कि जो जिन डॉक्टरों ने ये मतलब ये सिरप लिखे थे उन डॉक्टरों पर कोई प्राथमिक इंक्वायरी की जा रही है? देखिए, अभी थोड़ा सा क्या है, अभी हमारा पूरा मामला इसी में लगा हुआ है, तो ऑब्वियसली बात है कि अगर उनकी जिम्मेदारी बनती है तो उन पर पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंटल इंक्वायरी की जाएगी, जो भी उनने दवाई लिखी है।
तो पर वो है कि उसमें दोष सिद्ध होने के बाद ही ये सब किया जाएगा।